Hello everybody, I hope you all are doing good. I welcome you all to my channel Law Classes by Shivani. So student, this is part 2 on the important judgments related to NDPS Act. Already कल मैंने इसके ऊपर part 1 video बनाया था where I have covered the various judgments. So part 2 और part 1 video जब आप देखेंगे, you will find that I have covered judgments ranging from 2017 to 2020-21. So without further ado, let's get started with this video and please do like, share and subscribe to my channel Law Classes by Shivani. So your first case is Tirupalli Dalnaidu versus State of Andhra Pradesh. इस केस में ये हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन 37 ऑफ द NDPS एक्ट उससे रिलेटेड जो भी लीगल पॉइंट क्लियर किया है, सो दैट पॉइंट इज बीन रीस्टेटेड इन दिस केस. सो द बेंच रीट्रेटेड दैट द स्कीम ऑफ 37 रिवील्स दैट एक्सरसाइज ऑफ पावर टू ग्रांट बेल इज नॉट ओनली सब्जेक्ट टू द लिमिटेशंस कंटेन्ड अंडर 439 ऑफ CRPC बट ऑल्सो टू द लिमिटेशंस प्लेस्ड बाय सेक्शन 37 ऑफ द NDPS एक्ट. द ऑपरेटिव पार्ट ऑफ द सेट सेक्शन इज इन द नेगेटिव फॉर्म प्रिस्क्राइबिंग द एनलार्जमेंट ऑफ द बेल टू एनी पर्सन अक्यूज्ड ऑफ कमीशन ऑफ एन ऑफेंस अंडर द एक्ट अनलेस द कंडीशंस आर सेटिस्फाइड. एनलार्जमेंट ऑफ द बेल वेयर देर आर टू कंडीशंस नीडेड टू बी सेटिस्फाइड. पहला ये कि प्रोसिक्यूशन मस्ट बी गिवन एन अपॉर्चुनिटी टू अपोज द बेल एप्लीकेशन. सेकेंडली द कोर्ट मस्ट बी सेटिस्फाइड दैट देर आर रीजनेबल ग्राउंड्स फॉर बिलीविंग दैट ही इज़ नॉट गिल्टी ऑफ सच ऑफेंस. इफ़ आइदर ऑफ दीज टू कंडीशंस इज नॉट सेटिस्फाइड, मतलब दोनों में से कोई भी अगर एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी, द बैन फॉर ग्रांटिंग द बेल ऑपरेट्स, मतलब कि बेल ग्रांट नहीं होगी. द एक्सप्रेशन रीजनेबल ग्राउंड मीन्स समथिंग मोर देन प्रिमा फेसी ग्राउंड. इट कंटेम्पलेट द सब्सटैंशियल प्रोबेबल कॉजेज फॉर बिलीविंग दैट द अक्यूज्ड इज नॉट गिल्टी ऑफ द अलेज्ड ऑफेंस. एंड द नेक्स्ट केस इज मदनलाल वर्सेज स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश 2002. In this case, it was held that once the possession established, the person who claims that it was not a conscious possession, he has to establish this fact. Because how he came to be in possession is within his special knowledge. Section 35 of the NDPS Act gives a statutory recognition of this possession because of the presumption available in law. Similar is the position in term of Section 54 of the NDPS Act, where also the presumption is available to be drawn from the possession of the illicit articles. The bench observed that whether there was conscious possession so has to be determined with reference to the factual background, and the expression possession is a polymorphous term which assumes different colors in different contexts. It may carry different meanings in contextual different background. Section 37 of NDPS Act pe yahan pe court ne kya held kiya tha ki jab bhi bail application consider kari jayegi with reference to section 37 then what are the things that court should look into. यहाँ पे वही बात बोली गई है जो इससे पहले मैंने वीडियो बनाया है, वहाँ पे केस में टेस्ट लेट डाउन किया गया था. द टेस्ट दैट शुड बी कंसिडर्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट एंड द हाई कोर्ट, द थिंग्स दैट शुड बी कंसिडर्ड बाय देम वाइल ग्रांटिंग द बेल टू द पर्सन अक्यूज्ड अंडर NDPS एक्ट. यहाँ पे ये कहा गया है व्हाट इज़ टू बी सीन इज वेदर देर इज रीजनेबल ग्राउंड फॉर बिलीविंग दैट द अक्यूज्ड इज नॉट गिल्टी ऑफ द ऑफेंस ही इज चार्ज्ड विद एंड फर्दर ही इज नॉट लाइकली टू कमिट एन ऑफेंस अंडर द सेड एक्ट वाइल ऑन बेल. The satisfaction of the court about the existence of the said condition is for the limited purpose and is confined to the question of releasing the accused on bail. The bench observed कि जो expression है आपका reasonable ground NDPS Act में defined नहीं है, but ये कुछ इस तरीके का इसका meaning derive कर सकते हैं. Something which is more than the prima facie ground. It connotes the substantial probable causes for believing that the accused is not guilty of the offence he is charged. I hope this case is clear. अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट केस की तरफ, बूता सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ हरियाणा. इन दिस केस इट वॉज हेल्ड दैट द एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन 43 ऑफ द NDPS एक्ट इट शोज दैट अ प्राइवेट व्हीकल वुड नॉट कम विद इन द एक्सप्रेशन ऑफ सेक्शन 43 ऑफ द NDPS एक्ट. बेंच ने यह भी कहा है कि जो डिसीजन है आपका स्टेट ऑफ राजस्थान वर्सेज जागराज सिंह में, द रेलिवेंट प्रोविजन वुड नॉट बी सेक्शन 43 बट दिस केस वुड कम अंडर सेक्शन 40. So that's it on this case. Moving on to the next one. And the next case is Mukesh versus State. यहाँ पे बेंच ने ये ऑब्जर्व किया, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने, कि NDPS एक्ट देखिए एक स्पेशल एक्ट है जहाँ पे एक स्पेशल प्रोसीजर जो है फॉलो करा जाता है. तो अगर इन्फॉर्मेंट खुद ही इन्वेस्टिगेटर है, सो इट कैन नॉट बी सेट दैट द ट्रायल इज विशिएटेड एंड द अक्यूज इज एंटाइटल टू द अक्यूटर. एक जनरल प्रोपोजिशन है, ठीक है,
तो यही यहाँ पे सेक्शन 58 से रिलेटेड भी बात बोली गई है। सो अब देख लेते हैं स्लाइड में क्या लिखा है। सो इन दिस केस वेयर द इन्फॉर्मेंट हिमसेल्फ इज़ द इन्वेस्टिगेटर दैट कैन नॉट विशिएट द इन्वेस्टिगेशन ऑन द ग्राउंड ऑफ बायसनेस और द लाइक फैक्टर द क्वेश्चन ऑफ बायस और प्रेजुडिस वुड डिपेंड अपॉन द फैक्ट्स एंड द सर्कमस्टांसेस ऑफ ईच केस। It was held that merely because the informant is the investigator, by that itself the investigation would not suffer the vice of unfairness or bias, and therefore on the sole ground that the informant is the investigator, the accused is not entitled to acquittal, and the matter has to be decided on case to case basis. इस केस में एक कॉन्ट्ररी डिसीजन हेल्ड किया था सुप्रीम कोर्ट ने मोहन लाल वर्सेज स्टेट ऑफ पंजाब में, बल्कि ये हेल्ड किया था, कॉन्ट्ररी था बिल्कुल व्यू, दैट द इन्फॉर्मेट कैन नॉट बी द इन्वेस्टिगेटर एंड सच अ केस द एक्यूज इज एंटाइटल टू अक्यूटल आर नॉट गुड लॉस एंड दे आर स्पेसिफिकली ओवर रूल्ड। ठीक है, यहाँ पे जो ओवर रूल कर दिया गया है मुकेश वर्सेज स्टेट ने, किसको ओवर रूल किया है आपका ये डिसीजन है मोहन लाल वर्सेज स्टेट ऑफ पंजाब। सो एवरी वन दैट्स इट ऑन दिस वीडियो, वी आर डन विद द इंपॉर्टेंट जजमेंट्स ऑन NDPS एक्ट पार्ट वन पार्ट टू में मैंने कवर किया, आई होप आपको पसंद आया हो। And if I find some more cases, we'll keep uploading that. So अब तक के लिए तो फिलहाल यही important cases हैं, हमने 2020, 2021, 2017, 18, 19 सारे cases देखे। I guess आपको पसंद आया हो, and if you want the PDF of this video as well as the part 1 video, then you can mail me on shivusingh25@gmail.com। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बिकॉज़ यहाँ पे जितनी भी आपके जुडिशरी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उन्हें मैं अपलोड करती हूँ। काफ़ी हेल्पफुल रहेगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सो विल सी यू ऑल इन माय नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय एवरीबॉडी।